अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जी? ठीक है, खैरियत है। आज का मैसेज है जी, हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, कोई रात ऐसी नहीं जो ख़त्म ना हुई हो, कोई गलती ऐसी नहीं जो माफ़ ना की जा सके, कोई इंसान ऐसा नहीं जिस पर रहमत के दरवाज़े बंद हों। रहम करने वाले का काम यही है कि रहम करे। रहम उस फ़ज़ल को कहते हैं जो इंसानों पर इनकी ख़ामियों के बावजूद किया जाए। अगर हम चाहते हैं कि हमारी गलतियों कोताहियों को माफ़ किया जाए, तो हमें भी दूसरों की गलतियों कोताहियों को दरगुज़र करके माफ़ कर देना चाहिए। खुश रहें, आबाद रहें।